राधे राधे दोस्तों, आज मैं आपको टमाटर और सेव की ऐसी सब्ज़ी बनाना बताऊंगी जिसे आप खाते ही चले जाओगे। 2 की जगह 4 रोटी खाओगे। तो चलिए हम सब्ज़ी बनाते हैं। सबसे पहले हम एक पैन में 1 बड़ा चम्मच ऑयल डालेंगे और टमाटर, लहसुन, प्याज और हरी मिर्च को काट कर डाल देंगे। टमाटर को बीच में से काटेंगे, लहसुन को ऐसे ही डाल देंगे और प्याज को स्लाइसेस में कट करके डाल देंगे। इन सबको हम 80% तक कुक करेंगे। 80% तक कुक हो जाएंगे तब हम इसे ग्राइंडिंग जार में डालकर एक स्मूथ सा पेस्ट बना लेंगे। तो चलिए हम पेस्ट बना लेते हैं। फिर हम एक पैन में डालेंगे थोड़ा सा ऑयल, 1 टेबल स्पून के करीब, उसी सेम पैन में, क्योंकि उसमें पहले से भी ऑयल रहेगा। तो उसमें जीरा डालेंगे, 1 इंच हींग डालेंगे और हमारा जो पेस्ट तैयार किया था वो डाल देंगे। इन सबको अच्छे से चलाते हुए पका लेंगे। और हमारा पेस्ट पहले से ही पका हुआ है, क्योंकि जो हमने सब्जियां पकाई थी उसी का ये पेस्ट है। अब हम इसमें मसाले ऐड करेंगे। मसाले में हम डालेंगे हल्दी, मिर्ची, नमक, गरम मसाला, धनिया पाउडर और इन सबको अच्छे से मिलाते हुए पका लेंगे। इनको अच्छे से मिला लेंगे और पकने देंगे कुछ टाइम के लिए, लगभग 2 मिनट के लिए इसको कुक कर लेंगे। 1 बड़ा चम्मच पानी डालेंगे और इसको और पकाएंगे जब तक ये पानी सूख ना जाए। तो चलिए इसको चलाते हुए लगातार पकाते हैं। ये सब्ज़ी इतनी सुपर बनकर तैयार होगी कि आप खाते ही चले जाओगे। तो हमारा वो पानी सूख चुका था जो हमने 1 चम्मच डाला था। अब आपको जिस हिसाब से ग्रेवी रखनी होती है उतना पानी डाल लीजिए। तो चलिए, मुझे जितनी ग्रेवी चाहिए उतना मैंने पानी डाल लिया है। हमारी सब्ज़ी में उबाल आ गया है। अब हम इसमें डालेंगे सेव। ये सब्ज़ी में उबाल आ जाए ना तभी सेव डालना। अगर आपने पहले डाल दिए ना तो आपके सेव पूरे घुल जाएंगे। तो चलिए सेव डाल देते हैं और इसको चला देते हैं हल्के आंच से। तो इसको सिर्फ 2 मिनट के लिए और पकाना है। हमारी सब्ज़ी बनकर तैयार हो जाएगी। तो आपको अगर रेसिपी पसंद आए तो एक बार ज़रूर ट्राई करना। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करना। थैंक यू फॉर वॉचिंग।